हेलो गति को इना आर मिटे ना व्लॉग रे आपे जतो को भी सगुन दाम तासाय दिन से आपे जतो हर मौज कना आपया आर इन हन तो मौज गे मेनेया तो तीन हिना तिया कॉलेज आर ने तो दा ची मेना मने चिका चला चिका छे बांग तो चला कने बांग का गारंटी चला से दाई तो दा ते इसकार हर चला दे को बुझे याते तो चाइस बा नेल लगे आर ने तो मी घे लहा तो जोर गे दाय थे ने तो अवश्य माने उनो जोरे तो बाय दा तो चीज मेना सीता खोई हुदिस लगे चला से बी चला और जेहेतु तीन जो श्रावण मासना और चेना श्रावण मासना प्रथम सोमवार तो बुझे गया पे दाग गया तीन पे हंका दाग केदा अतुना अतुना जरना तो चलो बाढ़े दोते 2,000 years later. तो तीन सारा दिन दाए थे ना तो कोनो वीडियो भी बी शूट कदा सेता बेला छाड़ा तीन तो कॉलेज हो बी चलाना चेदा से इन वीडियो शूट पर एत जोरे दाए थे चे मेना और करेंट हो थे अवश्य तो हमें अयुबलान तो इन गगो नाना बुडी इन जो हर चाले नुदा तो तखन गे आबार शूट दा वीडियो और नते दो उले सिपिया दल रे रसिया और दाका माई चुंदा का तो तीन हो क्लास बांग हुई तले माने क्लास बांग हुई कान तले चेदा से चे परीक्षा चो ना चे चो चिका बुझे गे बना कॉलेज रे तो जाइबा हो क्लास तो बांग हुई माने नोटिस को एम कालिया तो तीन ओड़ार गे हिना आबार गापाइन चला कॉलेज तीन मेल लेदा किंतु आबार को कुला लिया माने नोटिस को मेन सेर बाय थेना चे बाय थेना हानि जाइबा हो और ने तो डेली माने एहब कना माने सब समय डेली नोआ टाइम तो झिरी झिरी माने दाए गया तो इनान खगी दाए थे तो सोच के माने एक बिरी कते माने ब्लॉग है शूट का चेदा से दा खातिर ओका दिगे दा बार बी चला दाना और इन गगो तक तीन बनू किना तो चे आड़ी मेना चलो दागे पेगी तो हाँ गति को जस्ती तो बाय दा हाँ झिपिर झिपिर दा झिरी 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 करते तो हाँ थोड़ा धा मामा पेरे ठीक कान हाँ माने सातिर ना दाते और रिमिल बड़ा हाँ नेल पे तो सारा दिन के नुका दा रे तो रंगा इनको नुका माने दाग खा माने जोरे जोरे दाग में झाड़ाम झाड़ाम करते जाते खेत रे हुरु को माने एहो पाले माने चे मेना चास ले एहपा और नुआ दा तमा चे खाली जागे लहतोना और चे बांग तो आले हांडे जमाई ओड़ा रे तो बाको एहब कदा हुरु रही तो बुझे गे दा बनूआ बाय दा चे मेना तो नुका गे दा एक जोरे जोरे दाल खाए दड़ी को तो तीन दो खाना बुधवार तो तीन कॉलेज चला लगी रेडी खाना और सिरमा मा बारे एहब दा आया हो एहब दा माने इन चेल रेडी करते माने सपड़ा कना उनी सपड़ा कना दा ᱧᱩᱨᱦᱩ लगी तो हाँ थोड़ा किचरी माने बारहे तसी दाले और तीन दिन गो तकिन प्रथम माठ किन चलाव कना सिजुआ माठ तो बनू किना तो किचरी को जो माने ओड़ा गिन तसी टुका चेदा से कोई हरा तो चीज मेना होला बार दिन कॉलेज बन चलावना ते तुली चेदा से नोटिस को एम काले थे जे बर्धमान यूनिवर्सिटी ना माने पेपर को चेका ना ताले क्लास बको हता दरे टीचर तो तीन चे हुना चाबा होक माइनर क्लास और माइनर क्लास रे माने जहाँ रे माइनर क्लास तले उना रूम में खाली मिदिन माने सेमिनार रूम से चे को मिता 105 रूम ना तो उना रूम में चे कुछ खाई मैं बुझे गे बम बोले क्लास से चे तो जाइबा होक चे मेना तीन दो बांग्ला बई हई हता तराया तो लगे एकटू लहारी चला तो 10टा बजा लेखा गे चला तो 15 मिनट गान 10टा बजाते ना तो जेहेतु नोडे 10टा खो बाँस तो बाँस दिन चला चे मेना एत माने कदिन खो ब्लॉग गे बी एम दाड़ा तो नेतो खो माने मेन कदा डेली ब्लॉग ᱧᱟᱢᱟ और आपे हो माने सपोर्ट पे चेदा से माने व्यूज हो बांग सब्सक्राइब हो बांग ढेरुक खा दो इन हो माने और वीडियो बांग बिना सनाइया ताबर माझे माझे हिसा जुदी 6 मास से 1 बछर हो ब्लॉग बाम कंटिन्यू तबे चिकाम बुझो रिजल्ट चलका हुना चेका बांग तो आबार तीन खो मेन कदा जे आबार इन स्टूडियो वीडियो तो मिघे लहारे बाँस को फेटना और नेल पे रामपुर हाटे थे तो भीड़ और तीन सितुं कदा चलाना हाँ सूर्य की कॉलेज ना तो ताम ताम दिन चलाना 7-8 गने जा भीड़ बाबरे तो गति को ने तो कॉलेज रे हिना और कॉलेज रे मिटे गति कुड़ी माने नितो गिन बिनाव किदिया माने हाई करे दाओ तो नुई गति कुड़ी नेतो गिन बिनाव किदिया और अलिंग लिंग गल्पे थे जेहेतु होना क्लास माने नोआ रूम रे क्लास हुई तले तो अंडे गिलिंग तिंगू कना बना हर
तो गाती को नतो गिन फेटना माने तो गिन तियो केदा मतलब कि तो गाती को कॉलेज को उड़ा में हेन आर हे तो दाए एहब केदा थोड़ा थोड़ा दादान तो दो आस्ते आस्ते जोरे दा तो चलो उड़ा तातड़ी आई लहो चाबा माने इन दबी हेना उन खो दो बाय दाल दाना तो माने उड़ा दोरिंग तियो ठीक कदा अरे दादा चिन मेना भाग्य से नारगी किचरी को योगा थे माखा दो तो हाँ ये पे उड़ा ने तो गिन है ना मैंने उड़ा ती जांगा अबू साव साथ आबार झम झमे लगाओ केदा तो हाँ ये पे तीन दा तू कोना बुझे ये तो भाग्य से मैंने उड़ा तिया का तेगी आते जोरे से टुला तिया का तेगी राय शुरू दा बाखा इने चेची लोह चला कोई तो सेचु तो जय बाहु ची आरिन मेना तो तीन तो मिटे इच्छा हुई लेन थे जे मिस्ट्री जमा तो मिस्ट्री जम तो बांग हुई लेन थे से मिस्ट्री जम करते गले से मोरे माने फेट को हुई थी अदोने दा एहब केदा बा उना लगी तो ना दा खाते बुझे गए दा खाते मिस्ट्री जम बांग हुई लेन थी A few moments later. तो इन चला करना मोड़ते माने बस स्टैंड चला से माने कॉलेज को है कते उड़ा रे डी घड़ी दुड़ कते तो मिस्ट्री की का माने जम सनाय दिया तो ना लगी तो भावना कदा जे मिस्ट्री जखन जम सनाय दिया तो चला लूंगी हाँ ने तो है रिमिल का गया जा छाता उल्टा कर दिया ने तो है रिमिल का गया दा कैसे चिकाया हो माने एतो गी जम सनाय दिया एतो गी जे हे गी हुयन दिया तो चेंज मेना माने इनगी जम सनाय दिया रामपुर हाट रे मिस्टी हताई मेन ले गया किंतु रामपुर हाट रे ओडे ना टोटो नाम केदा तो टोटो से ऑटो को मिता तो ना नाम गद केदा तो ना लगे आर बइन हतावदा आर टोला तिय कते मा दाए होके नाते अंत बइन हेलना तो नाते बड़ी चला दूसरा ते हताव उजा से जम सनाय दिया गजा तो तिय ठीक केदा हाने पे यन दरिया खना आय मी घड़ी ना डहार तो जहाना मेन लेदा हताव ना हताव हुयन तिया तो उड़ाइन चला कना तो झिपिर झिपिर दाए गया दुकान रे मैंने छाता ये हिदा तो तार मैंने बइन छातार गाना तो चला लेकिन सस्ते में उड़ा जासे अबार दा दरिया धारिन ले पे थे जे मोड़ को मिष्टी हता गुन चला खना मैंने मोड़ रेन चलालना जैसे मैंने कजा जम सनाई दिन थे मैंने तीन तो ओका लगा छ मैंने बइन जम लगा बस बइन थे दड़े ओने ओका कोई थे तो नवा दो इना मैंने बहर की चला खना से सरी की जम सनाई दिन थे ओको बड़ा किंतु इन दो काजाक माने तीन दो रामपुर हाट होई मेन लगे जम किंतु ओने ले आपे गड्डी नाम गद केदा आर तीन दो बासो बांग थे कना आयमा तो ना लगे इन देना आर फेट कते माना ऑटो कोई फेटना आर दा सुरुलना तो बइन हता दड़ियोदा तो मिगड़ दा थिर कते चलावना होय नेल पे हताबो किदेन मिस्टी रोटी तो चलो तो दिन जम का गी तो गति को ने तो बया खना अयुब 5 का ने तो इंगो तकिन माठ खय बकिन हे कना तो ने तो माने अयुब रे राचा जो को बटी थरी माने जा कमी थेना जते हिसत कदा आर कॉलेज को हे कते जेतु दाए थे आर उड़ा माने इस कर गे ने माने बोलते पड़ो जखन माने इस करिन थेना बान तखन उड़ा रे तखन माने जहा जिनिस मेना ना चिका बन रे जहा जिनिस मतलब कि जपी बाबा खान जपीते से बन जपीता का दुदरुंग दो ने तो खाया दुदरुंग दिया किंतु जेतु गगो तकिन बनु कना तो बुझे गया पे जब हार बांग हजती हैं तो उनकिन हेज लेंगी तारपर गे से इन चिका दाते तो ने तो 5:30 का बजा कना हाँ पास जो मैंने बजाते चला कना तो ने तो बकिन हेज कना तो अयुब ना मा जो कमी ठीक करा खाली गतिन हेज लेंका दाका तुम खाले बस तो गति को तीन ब्लॉग दो नोड़े चाबायदा आशा दिन जे तीन ब्लॉग नेल कते आपे मौज पे बुझे केदा और इना ब्लॉग जदी मौज पे माने नेल कते जदी मौज पे बुझे खाय अवश्य किंतु इना चैनल सब्सक्राइब कते इन पासे रे थेन पे चला से दया कते सब्सक्राइब पिंग पे माने सब्सक्राइब पिंग पे इना चैनल चला से इना दिन हुई कना और सब्सक्राइब माने बांगी ढिरु कान दिया को व्यूज बा हजु कना चे गी बांग माने दो जे माने पासे जो धरती रे फालतू के हे कना उनका नी हुदिस दा दुख ব্যাপার যে ভিউজ बा हजु ना तो যাই হোক গতি को थिया ब्लॉग दो नरेंगे चाबे तो बाय बाय आबार बुन नेपामा परे ब्लॉग रे।